यह एक ऐसा ही दिन था जिसे और दिन होते हैं। नीचे एक तन्हा राही मंजर नामे से गुजर रहा था। इसके ख्यालात हयास के साथी थे। वली मजूर था, कसर खुद को ऐसे हेलम हाथ में पाता था। वो खामोशी, सकूनावर तन्हाई से लुत्फानंदोज होता था। इन्हीं तन्हा चहलकदमियों में से एक के दौरान इसे एक गैर मामूली नजारा देखने को मिला। अस्कादल, जो सोच विचार में डूबा हुआ था, अचानक हल्का हो गया। यह रही हमारा शायर सनहरी डाफोडल्स के एक जरमटपट होकर खा गया। वो हवा में हल्के हल्के झूम रहे थे, गोया सिर्फ हंसी के लिए नाच रहे हों। यह नजारा के सबसे मशहूर नज़मों में से एक डाफोडल्स को मुतासिर करेगा। डाफोडल्स के साथ होड़ ज़ूरत हक का सामना इंकलाबियत था। इसके अल्फाज आने वाली नस्लों के कारीन के दिलों में गूंजते रहेंगे। डाफोडल्स दिखने के काबिल थे। वो साहल के साथ एक नहा खत्म होने वाली कतार में खड़े थे। उनके सुनहरे सर एक साथ झुके और लहराए। वो ज़ूरत ने इन्हें डाफोडल्स के हजूम एकल शिकर के तौर पर बयान किया। वो सिर्फ फूल नहीं थे, वो हज़ंदा सांस लेने वाली हस्तियां थीं। इनका चमकदार पहला रंग घास के सब्ज रंग के साथ खूबसूरती से मुतजाद था। नीले आसमान के पस मंजर ने मंजर को मजीद दिलकश बना दिया। शायर की आंखें तमाशे को देखते रह गईं। डाफोडल्स लामतनाही तौर पर फैले हुए दिखाई दे रहे थे। इनकी मौजूदगी जबरदस्त थी, फिर भी आरामदह थी। वो ज़ूरत को ऐसा लगा जैसे इसे कोई छुपा हुआ खजाना मिल गया हो। यह बसरी खुशियां की याददाश्त में हमेशा के लिए नक्शा हो गई। डाफोडल्स के नजारे ने वर्ड ज़ूरत के अंदर कुछ गहरा हलचल मचा दी। यह फितरत की खूबसूरती की सिर्फ तारीफ से बढ़कर था। इसने एक गहर जज्बाती दामन जाहिर किया। डाफोडल्स न सिर्फ हमें नाचते थे, बल्कि आस के दिल में भी। वर्ड ज़ूरत ने अन फूलों से एक तल्लक महसूस किया। वो खुशी, जिंदगी और लचक की इलामत थे। अपनी तन्हाई में भी वह खुद को अकेला महसूस नहीं कर रहा था। डाफोडल्स उसके साथ ही थे। वहां से के लिए सकूनावर खुशी का एहसास लाए। शायर के जज्बात हेरतावर शिकर गुजारी का मरकब थे। उनकी खूबसूरती आरजिया और अबदी दोनों थी। डाफोडल्स के साथ होड़ ज़ूरत के तजर्बे का एक देर पर असर हुआ। यह जज्बाती गुंजान की मशहूर नज़म में इजहार पाएगी। अपनी मुलाकात के काफी अरसे बाद वो ज़ूरत कसर डाफोडल्स को याद करता था। उनकी तस्वीर खुद शनासी के लम्हात में इसके पास आती। वो तसली और खुशी का जरिया थे। इसके जहन में उन्होंने हमेशा के लिए अपना रक़स जारी रखा। शायर ने पाया कि डाफोडल्स की यादा से सुकून पहुंचाती है। ऐसा लगता था जैसे वह किसी भी उकता सलमहे को दोबारा हजे सकता है। फूलों के सादा सी खूबसूरती का गहरा असर हुआ। यह फितरत में पाई जाने वाली खुशी की याद दहानी थी। वर्ड ज़ूरत ने अपने तजर्बे के गहरे मानी पर गौर किया। यह रोजमर्रा की जिंदगी में खूबसूरती तलाश करने क्या क्या दहानी थी। तन्हाई में भी शायर ने दुनिया से एक तल्लक महसूस किया। डाफोडल्स इस तल्लक की इलामत है। डाफोडल्स का वर्ड ज़ूरत जनुक्तावर जगह से बालातर है। यह आलमगीर इंसानियत जज्बे की बात करता है। खुशी, हैरत, फितरत से जड़ना, ये वह एहसासात हैं जो दुनिया भर के लोगों के साथ गूंजते हैं। डाफोडल्स निज़्म में एकलाज वाल खूबी है। यह एक सादा लेकिन हरे लम्हे की कसी करता है। वर्ड ज़ूरत के अल्फाज कोनावर खुशी का एहसास दिलाते हैं। डाफोडल्स का इनका वजन आजे भी मुतासिर और बुलंद करता है। फितरत से मोहब्बत करने वालों को वर्ड ज़ूरत की शायरी में सुकून मिलता है। यहाँ है कुदरती दुनिया की खूबसूरती और अजूबे की याद दिलाता है। डाफोडल्स के साथ और ज़ूरत सामना फितरत की ताकत का सबूत है। डाफोडल्स अपनी रोशनावर खुश चेहरे के साथ बहुत से लोगों के दिलों में रक्स करते रहते हैं।